दोस्तों, अगर आपको खांसी हो रही है, सूखी खांसी है या आपको कफ निकलता है, आपके छाती में कफ जमा हुआ रहता है और जब आप सांस लेते हैं या खांसते हैं तो घरघराहट सी आवाज आती है। खांसी बहुत ही ज्यादा होती है, ऐसी होती है कि आपको गले में दर्द भी होने लगता है और खांसते खांसते आप बेहोश तक हो जाते हो। उस कंडीशन में होम्योपैथिक मेडिसिन एंटिमटाट 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद रात कुछ दिनों तक लीजिए। आराम लगे तो इसे कंटिन्यू कर दीजिए। यह आपकी खांसी की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक कर देगा। धन्यवाद।